है गाइज, कैसे हैं आप लोग। गाइज मैं आज चल रहा हूँ, एक विकलांग है, एक सिर्फ सोता है, मैं चल रहा हूँ उसके पास। इस वीडियो कर रही है, ठीक है। मैं आ गया हूँ, ये सो रहा है, देख रहे हैं ना, सो गया है। आज देखिए मैं इसको किस तरह से मैं तोलता हूँ, मैं इसको मारता हूँ किस तरह से, देखते आप लोग। गाइज एकदम चुपचाप इस वीडियो को देखना है कि मतलब इन्हों सुन नहीं पाया कि किस तरह से सो गया है, भैंस लेकर सो गया है, देख रहे हैं ना, सिर्फ सोता है, दिन भर सोता है। सारे बर्गर वो मारते हैं तो हम रख रहे मोबाइल जान गया आज